रहीम अस्सलाम वालेकुम सियोलैब में खुश आमदीद। तो दोस्तों, आज हमारे एक दोस्त ने कमेंट्स किया है कि मैंने मशीन रिपेयरिंग करवाई है वर्कशॉप से, लेकिन धागा तोड़ रही है। तो जिस वक्त सारी चीज़ें कंप्लीट हों, यानी कि हर पुर्जा अपनी जगह पे बिल्कुल ओके हो, तो उसकी 3-4 वजूहात हैं जो आपको मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा। सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि हमारी ये जो नलकी है, ये नलकी इस तरह नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर इस तरह होगी तो ये धागा इजी नहीं चलेगा और ना ही ये आराम से आगे जाएगा। इसको हमने क्या करना है, कोई चीज़ लेके इसको हमने बराबर कर लेना है ताकि हमारा धागा इजी शटल तक जाए। तो ये देखें अब बिल्कुल इजी जा रहा है। और दूसरे नंबर पे आपने ये देखना है कि ये जो चीज़ है, ये जगह देखनी है। ये देखें, यहाँ पे अक्सर हमारा धागा डबल हो जाता है। ये डबल होने की वजह से यहाँ से भी धागा टूट जाता है। तो इसको हमने ये देखें, ये असल तरीकाकार ये है कि यहाँ पे धागा चलना चाहिए। ये 2 पॉइंट हो गया। और तीसरे नंबर पे हमने देखना है कि ये जो चीज़ है ये ज़्यादा टाइट तो नहीं है। अगर टाइट नहीं है तो इजी है, तो फिर आपने ये चीज़ देखनी है। इसको हम कुंडी भी बोलते हैं। ये जो चीज़ है, यहाँ पे आपने ये देखना है कि यहाँ पे कट तो नहीं है, क्योंकि अक्सर मशीन का ये जो धागा है, यहाँ पे अगर टाइट किया जाए, ये मत्थे का पेच है, यानी कि स्प्रिंग का पेच, अगर ये टाइट हो तो यहाँ पे थालियों से जो धागा ऊपर जाता है वो काफ़ी टाइट होके आता है। तो ये जो हमारी कुंडी है, यहाँ पे जरी पड़ जाती है। जरी की वजह से हमारा धागा टूट जाता है। अगर आपके पास कुंडी ना हो तो इसका एक बेहतरीन हल है, आपने कोई इस तरह की चीज़ ले लेनी है। इसको आपने ऐसे करना है, इस तरह करके जो जरी होगी वो ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद रेग मार लेना है और रेग मार से यहाँ से भी आपने इसको साफ़ कर लेना है और इधर से भी साफ़ कर लेना है। और जैसे ही साफ़ करेंगे तो जो जरी है वो ख़त्म हो जाएगी और इंशाल्लाह यहाँ से जो धागा टूटने की वजह है वो सेट हो जाएगी। और चौथी जो रीज़न है वो ये चीज़ है, यहाँ से जिस वक्त हम कुंडी से धागा नीचे लेके आएंगे तो यहाँ पे जिस वक्त हम इसको एडजस्ट करेंगे तो यहाँ पे भी ये जरी यहाँ पे आ जाती है। इधर जरी, क्योंकि धागा बहुत तेज़ी से चलता है तो इस जगह पे जरी आ जाती है। तो इसको भी आप इसी तरह, जिस तरह मैंने कुंडी का बताया है, कि इसको किसी नोकदार चीज़ से इसको साफ़ कर दें। साफ़ करने के बाद रेग मार से साफ़ कर लें। और चौथी जो 5वीं रीज़न है वो ये है कि आपने यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे कहीं कट तो नहीं है या खुरदरी जगह तो नहीं है। अगर फ़र्ज़ करें कि खुरदरी जगह है तो इसको आपने इस तरह साफ़ करना है। तो दोस्तों, ये तकरीबन 3-4 टिप्स थे जो धागा तोड़ने के थे, जो आपको जो बताए हैं आपको। इंशाल्लाह आप ये चीज़ें कर लेंगे तो आपका सिलाई मशीन का धागा नहीं टूटेगा। तो अगर वीडियो हमारी आपको अच्छी लगी तो इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें ताकि हमारा हौसला अफजाई हो। अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।